ये क्या है, लोग हमारे देश में क्या होता है, सिर्फ अपने किस्मत पे रोते हैं, अपने कर्मों पे रोते हैं। हमने कोई अगले जन्म में कर्म खराब किए नहीं, आपने कोई कर्म खराब नहीं करी। ये मशीन है, ये जब चलते हैं तो जब पुराना मशीन होता है तो उसमें कुछ तेल ग्रीस चाहिए ना। अब एक दरवाजा देखो चोई चोई करती है तो उसमें तेल डाल दो तो बंद हो जाता है। यही हिसाब है घुटना की। घुटना में थोड़ा दवाई लगा लो, तेल लगा लो तो ये दर्द खत्म हो जाता है। आप अपने किस्मत पर ना रोएं कि हमने बहुत बुरा काम कर दिया जी, उसका फल मिल रहा, भगवान मुझे दुख दे रहे। नहीं, ये मशीन है, इसे आपको खुद संभाल के रखने पड़े। भगवान किसी को दुख नहीं देता। हाँ, भगवान किसी का दुख नहीं देते। कर्म हमें दुख देता, मुझे का करेगा उसको भरना पड़ेगा। और ऊपर करो कपड़ा फोटो भी खींच देना सर है। हाँ, फोटो खींचो, ऐड होगा ना, प्रचार होगा। कम से कम 3 मिनट का तो बनाई तू, हैं? 3-4 मिनट का। वो तो बना ही हुआ है, देखना इस तरह का बोर्ड भी अच्छा बनता है। जी हमारी जीवन गुजर गई। अभी मैं छत्तीसगढ़ से आऊँ 500 आदमी का इलाज कर। निःशुल्क सेवा करते हो सर हमेशा कि यहीं आगे गए हरिद्वार में? जो महाराज जी बुलाते हैं वहाँ चले जाते हैं हम। अच्छा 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 जी, अच्छा। हमारे कई सौ चेले हैं, सब यही सेवा करते रहते हैं लोगों की। करवाओगे? कहाँ करवाओगे? कहाँ करवाइए, करो कहाँ जाता है करवाइए। ये तो पागलबाजी बता।